हेलो गाइस, हम पेंटिंग करने लग गया रास्तों में। ये देखो मैं घुसते रहो, बहुत अच्छी लगेगा इसलिए बहुत अच्छी तरीके घुसता हो। अब देखो कलरिंग दे देता हो पेंटिंग। ये देखो एक स्कूटर है, देख के रुक गया भाई। कैसा पेंटिंग बनाया है, देखो हंस को देखो, ये पानी पहन के नम जाएगा भाई। क्या दिमाग है भाई उसका, सिर पे क्या दिमाग है। अब देखो पानी में धो देता हो, नहीं तो लोग आग पे पड़ जाएगा।